क्या आप जानते हैं समुद्र की गहराइयों में मैमलियन मछलियां भी होती हैं? इन अनोखी मछलियों का जीवन और उनकी विलक्षणता क्या है, चलिए जानते हैं। मैमलियन मछलियां जैसे डॉल्फिन और व्हेल समुद्र की रानियां होती हैं। इनका सामाजिक जीवन बहुत ही जटिल और संगठित होता है। इनकी ध्वनि संचार प्रणाली पूरे समुद्र में इन्हें जोड़ती है। ये जलीय जीव अपनी बुद्धिमत्ता और सहनशीलता से मानव को चकित करते हैं। इस अद्भुत जलीय दुनिया को जानना हमें अधिक सजग और संवेदनशील बनाता है।